एक बार किसी से मोहब्बत कर ले या जुड़ जाए किसी से तो फिर वो उसी का सब कुछ होती है, यानी किसी और के साए का सवाल ही पैदा नहीं होता। मर जाएगी, जान दे देगी, लेकिन शिर्क कभी नहीं करेगी। यही वो औरतें होती हैं जो मोहब्बत में खलूस की मिसाल होती हैं। इनके लिए मोहब्बत सिर्फ एक वादा नहीं बल्कि एक अहद होता है जिसको वो आखिरी सांस तक निभाती है। इसका दिल अगर किसी एक के लिए धड़क जाए ना तो फिर कहीं और देखना ये गुनाह समझती है। और इसी वफादार औरत का दिल वो चीज़ है जो पैसा या दौलत नहीं खरीद सकती और वक्त बदल नहीं सकता। यहाँ तक कि मोहब्बत में पाकीज़गी भी इसी को कहते हैं कि जहाँ पे सिर्फ एक चेहरा आपके दिलो दिमाग के ऊपर हावी हो और इसके अलावा दुनिया का तमाम वजूद मांद पड़ जाए। और ऐसी मोहब्बत सिर्फ एक ही औरत कर सकती है और वो है ख़ानदानी औरत, यानी जो हालात से डगमगाती नहीं है। उसका जो दिल होता है वो सिर्फ एक ही शख्स का मकीन होता है और फिर इसको वो मोहब्बत नहीं बल्कि